ये है नहीं हमारे सबसे बड़े सपोर्टर रिजान भाई। ये का सीन होगा खराब ना अल्लाह का वास्ता यार। और ना कोई पंग हो जाए 2 मिनट ऑन है। का घास काटे को मेरे ख्याल से इनका कोई हो गया खराब। मेरे नसीब से करो मशीन आई है और आगे पंचर खड़ी हो गई है। आते ही यहाँ पे ख़राब। तो भाई ये हुआ सीन हमारे साथ आज का। और 4:37 हो चुके हैं, अभी तक ये नहीं बना। सुबह की ख़राब हुई है, दुआ करो ये बनाई जल्दी जल्दी और कहीं मेरा काम फाइनल हो। फिर इन्होंने आगे भी ज़मीन पे जाना। छही सीन हो गया मेरे साथ आज तो। और वो हमारा जंगी जहाज़ खड़ा। बड़े रात हो गई है, अभी टायर वेल्ड नहीं हुआ लाइट की वजह से। बस अब ये वेल्ड हो फिट हो और कहीं गंदम की कटाई हो और मैं चौक के साथ हूँ। अजीब रोला है यार, मजाक से अलावा सच्ची। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। तो भाई कल तो सीन ऐसा हुआ था कि मशीन आई है, उसने जैसे कटाई स्टार्ट की है तो भाई अगला टायर पंचर हो गया और मशीन ख़राब हो गई। और ये देखो सिर्फ इतनी कटाई की है ये वजह का, बाकी वो रुक गई है। चलते हैं उन मशीन वालों के पास, क्या बोलते हैं आज क्या कटाई आज करके देते हैं, क्या होता है क्या नहीं होता। अभी नसीब भी मेरे सही में बहुत बुरे चल रहे हैं। पहले सारी गंदम गिर गई, मतलब बारिशों की वजह से ख़राब हो गई। और अभी मशीन कटाई करने आ रहे हैं तो उसका सीन बुरा हुआ पड़ा है। चलो देखते हैं भाई क्या बोलते हैं, चलते हैं उन्हीं के पास। ये चेक करो, ये मेरी कुकड़ियाँ इधर आई हुई हैं, चकोर हन इधर आई हुई हैं, चेक करो। इन्हें घर सुकून नहीं है। कल तो सारा दिन इनके साथ भाग इनके साथ काम करवा मशीन का मैं थक गया यार। मुझे सही में अभी भी नींद आ रही थी, लेकिन मैं पहले इधर चलें उनसे देखें वो क्या कहते हैं, फिर आगे कोई काम करना। फिर पंचर हुई खड़ी है, चेक करो। बम्बू कार्ड रोलर डाल दिया। फिर हवा निकाली खड़ी, ये तो वाला हवा कड़ी खड़ी है। हाँ ना, अभी जैक लगा रहे हैं, जैक लगा के इसे खोलेंगे, खोल के फिर उसको उठाएंगे, लेके जाएंगे पंचर वाले के पास और फिर जाके सिस्टम बनेगा ना। 2 दिन इस चीज़ ने ना हवाई जहाज़ बना रखे हमें। हिम्मत है वैसे, मजाक से लगा। चलें इनकी एक कटाई हो गई है। हमारे जो हमसाए हैं मुस्ताजिर हैं, अब मेरा वो भी क्या करते तो कहीं आगे जाके बात बने। तो भाई फाइनली मशीन हो गई है तैयार। तो
टायर एक पंचर हुआ और एक टायर ने ये देखो 2 दिन ज़ाया कर दिए हैं। आज का भी ज़ाया समझो मेरा तो। कल पहले इसके ऊपर वाली रील है ना जो चक्का घूमता है वो बंद हो गया था, उसके साथ साथ जी छुट्टी टायर भी पंचर हो गया। टायर का वो जो रिम होता है ना, रिम टूट गया था। अब उसको रिम को खोला है और वो फिर नया तो नहीं लाए, वही वेल्ड करके डाला है। फिर मेरे ख्याल से कोई रोला हो गया, फिर कोई रोला हो गया भैंस की तो। अजय सीन है आज का तो, आज का कल से यही सीन चल रहा है हमारे साथ गरीबों के साथ। गरीब बंदे हम बेचारे। क्या हो गया? पूरी नहीं करके दी? पूरी तो क्या है, गेज का फर्क है यार। गेज का फर्क होगा शायद फिर इनका। मिट्टी जाती है गैस केबिन के अंदर, एसी केबिन में नहीं जाती, इसी में जाती है ना एसी केबिन। चलो कटाई तो आपकी दुआ से होगी स्टार्ट। एक तो एक गिरी हुई है ना, इसमें थोड़ा सा बेचारे को टाइम लगेगा मशीन वाले को। इसका जो हो गया बेचारे का नुकसान काफ़ी, आज नहीं कल से ही। कभी टायर फट रहा है, कभी कुछ कभी कुछ। कटाई जी भाई हो गई है, अब बस एक चक्कर और लगेगा और फिर टाटा बाय बाय। इस बेचारे का टाइम हमने ज़ाया किया, हमारा टाइम इसने ज़ाया किया। बड़ा लंबा जोड़ा फिल्म। अभी हमारी जो उधर की कटेगी ना, देखते हैं। अभी कह रहे हैं हमने आगे जाना है, इनको और भी बहुत काम है। ये उधर जाएँ तो इनकी मेहरबानी, ना जाए तो भी मेहरबानी। देखते हैं क्या बनता है। फिर उधर कोई और सिस्टम करना पड़ेगा। मट्टी चेक करो। छः महीने की मेहनत।
इतनी देर की गेम थी और जिस पे हम 3-4 दिन जलील हो गए 2 दिन, सॉरी 3-4 दिन, 2 दिन सारा मट्टी मट्टी कर दिया यार मुझे। तो भाई सीन ऐसा है, मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए था इतना, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।